Assalamu alaikum guys, hope so you all will be fine. So today we discuss about कफ्स। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये कफ़ का सीज़न है। हर आए बंदे को, हर दूसरे बंदे को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और उससे होने वाली प्रॉब्लम, जिससे जैसा कि खांसी की वजह से सांस लेने में दुश्वारी होती है, सांस लेने में तंगी होती है, सांस नहीं ठीक तरीके से आता, उसका नाक बंद हो जाता है, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा खांसी का बेहतरीन सिरप। तो ये सिरप है कोरेक्स डी, जो कि आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं, इसमें डेक्सामेथासोन और क्लोरोफेनरमाइन मेलिटेट और एफिड्राइन पाया जाता है, जो कि इसके मिक्सचर बन के ये मेडिसिन तैयार की गई है। ये फाइज़र कंपनी की मेडिसिन है, आपको मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर से, किसी भी फार्मेसी से इजीली मिल जाएगी। ये सिरप खांसी के लिए बेहतरीन है। खांसी के साथ साथ ये आपकी सांस की जो भी प्रॉब्लम आएगी, जैसा कि खांसी की वजह से अक्सर गले की नाली में रेशा और बलगम जम जाता है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में दुश्वारी होती है, ये उसे ठीक करेगा, खांसी को ठीक करेगा और हमारी सांस वाली नाली को साफ़ करेगा, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में किसी भी किस्म की दुश्वारी नहीं होगी और हम आसानी से अपना सांस नॉर्मल तरीके से ले सकते हैं। खांसी की वजह से हम किसी दोस्तों में बैठे हों तो हमें बार बार खांस के मुंह पे हाथ रख के बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है। तो ये सिरप आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपकी खांसी दूर हो जाएगी, आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो इसको लेने का सही तरीका आपको मैं बताऊं, जो पेशेंट्स अबव देन 16 ईयर्स या 15 ईयर्स हैं, वो दो चम्मच मोर देन 16 ईयर्स अबव, वो 2 चम्मच सुबह, 2 शाम नीम गर्म पानी में 2 चम्मच मिक्स करके, 2 चम्मच सिरप के, 2 चम्मच या 3 चम्मच नीम गर्म पानी के, ये दोनों मिक्स करके सुबह और ऐसे ही इसी तरीके से शाम को पिएँ। तो इंशाल्लाह आपकी खांसी में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा आपको, आपकी सांस की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, आपके गला साफ़ करेगी, आपको सांस लेने में जो दुश्वारी आएगी वो ख़त्म हो जाएगी। आपको किसी भी किस्म की सांस की वजह से कोई प्रॉब्लम होगी तो वो आपकी गले की खराश जो होगी वो दूर कर देगी। इसको बेहतरीन तरीका यही है कि इसे नीम गर्म पानी में लिया जाए। नीम गर्म पानी में इसका ज़्यादा रिज़ल्ट देगी ये मेडिसिन। इसके अलावा वैसे लें तो वैसे इसका इतना रिज़ल्ट नहीं मिलेगा जैसे कि नीम गर्म पानी में इसका ज़्यादा रिज़ल्ट मिलेगा। तो इस सिरप के आपको नुकसानात भी बता दें। इस सिरप का कोई नुकसान नहीं है, वैसे ये एक बिल्कुल सेफ़ सिरप है। तो इसका नुकसान यही है कि आपको हल्की फुल्की गनूदगी होगी, थोड़ी बहुत नींद आएगी। इसके अलावा इसका कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आपको यही रेकमेंड करूँगा कि ये सिरप आप लाजमी इस्तेमाल करें, खांसी आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपकी हर तरह की खांसी, जिसे आप दमा भी बोलते हैं, सांस का रुकना या सांस का चढ़ना, ठीक है, वो भी इससे फ़र्क महसूस होगा इससे। तो इंशाल्लाह आपकी खांसी दूर हो जाएगी। थैंक यू।